और ये मेरी दवाई रखी है जो मेरे को कफ हो रहा है ना, उसके लिए कल रात ही लेके आया था मैं। हेलो गाइस, व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो ये बस सुबह सोकर उठा ही हूँ मैं। जब तो मेरे से पहले ही उठ गई थी दीदी। कितने बजे उठी आज? आधा घंटा पहले उठी बस। मेरी आवाज़ में भी ऐसा हो रहा है ना। पता है पूरे घर में सबका ऐसे ही चल रहा है, बीमार का। कभी मुझे, दीदी को, ईलू तन्नू को, सबको खांसी ये सब हो रही है। मुझे तो सर्दी और खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा। आवाज़ में और ऐसे में दिक्कत हो रही है। सबसे ज़्यादा तो सर्दी हो रही है, नाक बंद है। सर्दी में तो भाई बहुत बुरा हाल होता है सच में। सर्दी में तो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल होता है। लोग ब्रश ब्रश करते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं। और यहाँ ये कपड़ों की घड़ी कर रही है, ये भी उठ चुकी है। उठ गई? क्या उठी? कितनी देर होगी उठे हुई ने? बस 5 मिनट। ये शर्ट कितने दिन हो गया तुझे? कितने दिन पहन लिया है? 4-5 दिन हो गए तुझे लगातार। 4-5 दिन हो गए तुझे ये वाली शर्ट पहन रखी। इसने भी यही वाली टी शर्ट पहन रखी दोनों ने। कल ही तो पहन रही थी यही वाली। मैं तो भी दे थोड़ा सा बचाओ तो। चलो भाई अब अपना ब्रेकफास्ट करते हैं। आज ब्रेकफास्ट में है चाय और साथ में मिक्सचर है। और ये मेरी दवाई रखी है जो मेरे को कफ हो रहा है ना, उसके लिए कल रात ही लेके आया था मैं। और ये स्कूल दोपहर के 1 बज चुके हैं और अभी स्कूल जाएगी। ऐसा टाइम क्यों है तेरा स्कूल का? कितने बजे आओगी? 1 2 3 4 घंटे तक रहो मस्त। स्कूल अच्छा टाइम है? नहीं अच्छा है, आराम से इतनी लेट जाओ। चलो भाई अब जाके तन्नू को छोड़ कर आता हूँ स्कूल में। नीचे है क्या? Later that night. अभी मेरे को खांसी और सर्दी हो रही थी बहुत बुरी गाई सच में। कल रात में तो नींद ही नहीं है सच में, सोने ही नहीं दिया। पता नहीं सबका ऐसा हो रहा, मौसम ऐसा है ना। मेरी तो आंखें सुबह से लाल है, देखो गाई यहाँ से लेके आता है पूरी सुबह से लेके आंखें लाल है मेरी तो। बाकी मैं अभी घर में अकेला हूँ, पापा तो गए हैं दुकान पर और मम्मी ईलू तनु दीदी हमारे ताई जी के यहाँ पर। आज उनकी पोती का बर्थडे है तो वहाँ पर गई हुई है। बर्थडे है ना तो क्या बोलते हैं सेलिब्रेशन में गए हुए। मैं तो जा नहीं पाई क्योंकि मेरी हालत ठीक नहीं थी गाइस। मेरे को सर्दी वैसे हो रखी है तो मैं तो गया नहीं, इसलिए मैं अकेला हूँ अभी घर में। वो सब लोग गए हुए हैं। बाकी मेरी फोल्डिंग पर अभी कपड़े ऐसे फैले हुए, इनको जमाएंगी वो आके दोनों की दोनों। ये गाइस अभी पापा लेके आए थे। थोड़ा गले में है अभी थोड़ा बहुत दर्द, लेकिन वहाँ पहले से आराम है। अभी खाम में वो कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है गाइस। कफ जो मेरे को हो रहा है पता नहीं बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। बाकी आई होप जल्दी से मैं ठीक हो जाऊँ और बाकी अपना व्लॉग आज स्टार्ट करूँ। अभी करा लेकिन आज कुछ खास नहीं बना पाया गाइस, मेरी तबीयत ऐसी हो रखी थी। और अभी गाइस मैं आपको बता दूं, अभी तो मैं कैमरे के सामने इतना ज़्यादा आ भी चुका हूँ। मतलब ब्लॉग्स बनाता हूँ, यूट्यूब पे आया हूँ। तो इंस्टाग्राम के बारे में पता था, हाँ भाई मैंने उस पर आईडी बनाई थी, शायद पहले बनाई थी। हाँ लेकिन यूट्यूब का मेरे को पता नहीं था। मैं मतलब वीडियो बनाने में इतना शर्माता था ना, मैं आपको क्या बताऊँ सच में। मेरी आपने तीनों बहनों को देखा है, तीनों वीडियोस बनाती है। जब से टिकटॉक आया था जब से बनाती है। मैं भी सोचा था बनाने के लिए, जब मेरे पास मोबाइल नहीं था, मम्मी पापा के पास था, उन दोनों को अलग अलग। लेकिन पापा सुबह से 9 बजे से 6 बजे तक ऑफिस रहते हैं, पूरा टाइम वहाँ निकल जाता है, तो मैं वीडियोज़ नहीं बना पाता था। मम्मी का मोबाइल से मैं बनाता नहीं था क्योंकि मुझे कम मिलता था, मैं लेता था। लेकिन मेरे को शर्म आती थी वीडियोज़ बनाने। मतलब मैं कैमरे के सामने आता भी था, मुझे कुछ आता भी नहीं था गाइस सच में। और बाकी तीनों बनाती थी, मेरे को सब बोलते थे। मेरी लाइफ में ऐसा फेस है 10th क्लास। 10th क्लास आप सबको पता होगा बहुत ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट क्लास होती है हर एक स्टूडेंट के लिए, मेरे लिए भी थी। और मैं स्पेशली वैसे मैं केवी का स्टूडेंट हूँ गाइस। और फिर मैंने अपना एक प्रॉमिस लिया था, मैंने ये कहा था कि इस बार 10th क्लास पास होने तो मैं अपना मोबाइल लूँगा पापा से, उसके बाद अपना क्या बोलते हैं व्लॉगिंग और वीडियोस बनाने स्टार्ट करूँगा। मैं उस पर खरा उतरा, मैंने अपने व्लॉग्स बनाए। और मैंने क्या करते हैं, मैंने जब 10th क्लास स्टार्ट में पढ़ी तो मेरे पास मोबाइल नहीं था बिल्कुल। मैं भी ये सोचता था कि भाई सबके पास मोबाइल थे लेकिन मेरे पास नहीं था। मैं मतलब पापा से बोला था लेकिन पापा की उस टाइम इतनी कंडीशन नहीं थी कि मेरे को मोबाइल दिला पाए। मम्मी के पास भी नहीं थी, लेकिन फिर भी उनका एक पुराना मोबाइल था, मैंने वो लिया था पापा का। वो था शायद वीवो Y55L। उससे मैंने स्टार्ट करने की सोची थी, लेकिन उसमें क्या था, अगर मैंने 5 सेकंड की वीडियो बनाई ना तो स्पेस फुल हो जाता। तो मतलब मोबाइल बुरी तरीके से ख़राब हो चुका था, उसकी बैटरी भी। लेकिन उसका लुक आज भी बहुत अच्छा था भाई, मैं मानता हूँ बहुत अच्छा कंपनी का मोबाइल था वो। लेकिन उसके बाद मैंने 10th करी और जैसे मैं कोचिंग जाता था, सुबह सुबह जाता था, दोपहर में जाता था। बहुत मेहनत की थी, धूप में जाता था, एकदम पूरे पसीने आते थे। मतलब साइकिल भी मेरी ख़राब हो रखी थी और फिर मैं पापा से बोलता भी नहीं था कि पापा आप इसको सही करवा के दो। फिर पापा उसमें अपने पैसे लगाते, फिर मतलब मेरे को मज़ा नहीं आता था, इसलिए मैं खुद पैदल जाता था। यहाँ से कम 2 से 3 किलोमीटर दूर जाता था मैं कोचिंग पैदल ही, फिर वहाँ से आता था। उसके बाद पढ़ाई भी करता था, दुकान पर बैठता था, बहुत मेहनत करी। और फिर मतलब सब लोग जिसको भी मैं आते जाते देखता था ना इस रोड पर, कोई लड़के लड़की जो भी देखे सब अपने मोबाइल में कान में अपने हेडफोन लगा के और मोबाइल में गाने सुनते जाते थे। और मेरे पास कुछ नहीं था। मतलब मैंने पापा को फिर कहना भी बंद कर दिया था एक टाइम तक कि पापा हाँ मुझे मोबाइल नहीं चाहिए। फिर उसके बाद पापा ने मेरे को, मैंने बहुत जिद कही दिला दो। फिर पापा ने बोला तू एक काम कर, तू हमारा मोबाइल रख ले, अभी हमारे पास ऐसी कंडीशन नहीं है कि हम तुम्हें दिला सकें। तो मैंने बैठ के सोचा
कि मेरे पापा कितने अच्छे, मतलब भाई देखो उनके पास मोबाइल है, वो खुद बोल रहे कि तू ले ले, मैं नहीं लूँगा, हाँ लेकिन तू ले ले। फिर मैंने सोचा कि भाई ये तो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, और टेंथ की बात थी, जब मैं सोच रहा था कि अगर मैं मोबाइल मोबाइल में रहेगा तो भाई मेरे से टेंथ नहीं निकलेगी। तो फिर मैंने अपने आप से प्रॉमिस करा, मैंने टेंथ क्लास में मोबाइल को छुआ नहीं, मैंने बहुत ही कम यूज़ करा, मतलब मैं कैलकुलेटिंग के लिए यूज़ करता था मैं मोबाइल। So I hope you guys like and enjoy my vlog, and if you enjoy then don't forget to like and do subscribe to my channel. Thank you so much for watching. Love you all. Bye. Good night.